एशिया कप जीतने के बाद अभिषेक शर्मा को जो कार मिली है, क्या आप जानते हो कौन सी कार है? नहीं। तो आइए फिर मैं बताता हूँ आपको। इस कार का नाम है हवल H9। ये कार GWM की तरफ से आती है। अब ये कौन है बे? ये एक चाइनीज कार ब्रांड है, इसीलिए ये कार देखने में एलसी जैसी लग सकती है, लेकिन है नहीं। क्योंकि जहाँ एलसी की प्राइस 2 करोड़ 25 लाख है, वहीं इस गाड़ी की प्राइस सिर्फ 25 लाख रुपए है। इस गाड़ी में हमें मिलता है 2.0 लीटर का 4 सिलेंडर टर्बोचार्ज इनलाइन इंजन, जो कि जनरेट करता है 214 HP की पावर और 324 Nm का टॉर्क। यही नहीं, अभी और सुनिए। इस गाड़ी में हमें मिलता है 8 स्पीड ऑटोमेटिक और 9 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स। तो आप ये बताओ कि ये वाली मिसाइल जो गिरी थी हारिस रऊफ के कहाँ गई?